तो दोस्तों फाइनली Realme X2 का लैंडिंग फोटो फ्लिपकार्ट के ऊपर सामने आ चुका है, जिससे कि दोस्तों यह कंफर्म हो जाता है कि Realme X2 को 17 दिसंबर को इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाली है, जहां पर आपको स्नैपड्रैगन के 730G का पावरफुल प्रोसेसर, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और 32 मेगापिक्सल्स का एक सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है, जिसकी दोस्तों स्टार्टिंग प्राइस 17,000 रुपए के करीबन बताई जा रही है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के कंफर्म स्पेसिफिकेशन के बारे में कि क्या कुछ खास देखने को मिलने वाला है इस स्मार्टफोन में और क्या होने वाला है इसका कंफर्म स्पेसिफिकेशन और इंडिया में इस स्मार्टफोन को कब तक और कितने प्राइस में लॉन्च किया जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें अगर इस स्मार्टफोन की बिल्ड और डिजाइनिंग से, तो दोस्तों Realme XT के जैसा ही इस स्मार्टफोन में भी आपको सेम ग्लास बैक का डिजाइन देखने को मिलने वाला है, जहां पर आपको 64 मेगापिक्सल्स के क्वाड रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा। एंड उसके साथ ही अगर बात करें दोस्तों स्मार्टफोन के फ्रंट साइड के बारे में, तो यहाँ पर आपको इस स्मार्टफोन में 6.4 इंच का एक फुल HD प्लस सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिलने वाला है, जहां पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एंड उसके साथ ही अगर बात कर लेते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरा के बारे में, तो यहाँ पर आपको सेम 32 मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा एक वाटर ड्रॉप नॉच के अंदर ही देखने को मिलने वाला है, जैसा कि Realme XT में ऑलरेडी हमें देखने को मिल चुका है। सो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप ऑलरेडी Realme XT परचेस कर चुके हैं तो आपको इस स्मार्टफोन को लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों प्रोसेसर को छोड़कर बाकी सारी फीचर्स आपको Realme XT के जैसे ही देखने को मिलने वाली है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में, तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का 700G का पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है, जैसा कि Redmi K20 में ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। और उसके साथ ही अगर बात कर लेते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के बैटरी के बारे में, तो यहाँ पर आपको इस स्मार्टफोन में 4000 mAh की एक पावरफुल बैटरी देखने को मिल जाएगी, जहाँ पर आपको 13 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है और फास्ट चार्जर भी आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाएगा, जिससे कि दोस्तों आप 30 मिनट के अंदर ही 67% तक चार्ज कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन को। और फाइनली बात कर लेते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के रियर साइड के कैमरास के बारे में, तो यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल्स के क्वाड रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिलने वाला है, जहां पर आपको प्राइमरी 64 मेगापिक्सल सैमसंग का सेंसर देखने को मिल जाएगा। और उसके साथ ही यहाँ पर आपको 13 मेगापिक्सल्स का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 8 मेगापिक्सल्स का एक माइक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल्स का एक डेप्थ सेंसर देखने को मिलने वाला है इस स्मार्टफोन में। एंड अब फाइनली बात कर लेते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के प्राइसिंग और रिलीज डेट के बारे में, तो दोस्तों Realme X2 का स्टार्टिंग प्राइस आपको 17,000 रुपए के करीबन इंडिया में देखने को मिल सकता है, जो कि बेस वेरिएंट 6GB रैम 64GB इंटरनल स्टोरेज के साथ आ सकता है। एंड फाइनली बात करें रिलीज डेट की, तो दोस्तों स्मार्टफोन को 17 दिसंबर को इंडिया के अंदर लॉन्च किया जाएगा। तो दोस्तों यही थी स्मार्टफोन के बारे में कंफर्म स्पेसिफिकेशन। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइल एंड हैव अ ग्रेट डे।